अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अलमदद इंजीनियरिंग वर्कर्स। क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप तमाम दोस्तों की जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए। दोस्तों आज की हमारी वीडियो इन्वर्टर वेल्डिंग मशीन के कंट्रोल बोर्ड यानी कि स्विचिंग बोर्ड पर है। आज इस वीडियो में हम इसका कंट्रोल बोर्ड रिपेयर करेंगे। जैसा कि दोस्तों देख रहे हैं, मैंने इन्वर्टर वेल्डिंग मशीन को ओपन कर लिया है। इसकी सिर्फ अंदर दो वार्निंग वाली लाइट्स ऑन है, बाकी यूनिट मुकम्मल तौर पर बंद है। मैंने इसके बोर्ड को बाहर निकाल लिया है। बोर्ड को डीसी सप्लाई दे के अब इसके वोल्ट को चेक करूंगा किस जगह पर वोल्ट ड्रॉपिंग हो रही है। मैंने बोर्ड को 220 सप्लाई के साथ अटैच कर लिया है, जो कि 300 कुछ वोल्टेज दे रही है। और इसकी पावर सप्लाई भी ओके है, क्योंकि इसकी वार्निंग लाइट्स ऑन हो रही थी। इसका मतलब है इसकी सप्लाई काम कर रही है, 38 वोल्ट बना रही है। और इसके मैं अब एसी वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, जो कि बिल्कुल ज़ीरो है। एसी सप्लाई नहीं बना रही, यानी कि ऑसिलेशन सर्किट काम नहीं कर रहा, यानी कि 35-25 आउटपुट नहीं दे रही। ये मैं दोबारा कंफर्म कर रहा हूँ। सप्लाई ये 38.45 वोल्टेज हो गया। इसके नीचे 7812 लगा हुआ है। ये 11.99 वोल्टेज दे रहा है, यानी कि 12 वोल्ट ओके हैं। और जबकि एसी सप्लाई आउट नहीं दे रहा है, जो कि मॉसफेट के कंट्रोल बोर्ड को जा रही होती है, मॉसफेट या आईजीबीटी को। मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये आईजीबीटी फिर तकरीबन 2 वोल्ट से लेके 5-6 वोल्ट के राउंड वोल्ट सप्लाई होती है, जो कि बिल्कुल भी 0 वोल्ट जा रहे हैं। इसका मतलब हमारा कंट्रोल बोर्ड बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बने बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों 35-25 के आगे पीएनपी और एनपी ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, और उनके आगे मॉसफेट लगे होते हैं एन चैनल के और पी चैनल के। जो दो मॉसफेट एक एन चैनल का और एक पी चैनल का बराबर काम करते हैं, जिसकी वजह से हमारे डीसी वोल्ट एसी वोल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि डबल स्विचिंग हो रही होती है। दो एनपीएन के ट्रांजिस्टर और दो एन चैनल की मॉसफेट और दो पी चैनल के मॉसफेट काम कर रहे होते हैं, जो डीसी को एसी में कन्वर्ट कर रहे होते हैं। जो कि हमारे पहले मॉसफेट पे सप्लाई 0.5.6 वोल्ट आ रहे हैं और दूसरे पे 22 वोल्टेज आ रहे हैं, यानी कि 22 राउंड अबाउट 23 वोल्टेज आ रहे हैं, 22.8 वोल्टेज। और नेक्स्ट आगे 0.6 वोल्ट यानी कि 0। और नेक्स्ट आगे 22 वोल्टेज आ रहे हैं। ये हमारे दो एन चैनल के हो गए मॉसफेट और दो पी चैनल के। अब इन मॉसफेट को निकाल के चेक करता हूँ कि आया कि मॉसफेट तो शॉर्ट नहीं है। दोस्तों बाज़ दफ़ा बोर्ड के ऊपर इंसुलेट किया होता है, जिसको रीसोल्ड करने में मुश्किल होता है, इसलिए इसको मैं पहले सोल्डिंग कर लूँगा ताकि मॉसफेट आसानी से बाहर निकल आए। पहला मॉसफेट हो गया, जो कि Z24 होता है। और दूसरा 9Z24, तीसरा फिर Z24, चौथा 9Z24।
एक एन चैनल, एक पी चैनल, फिर एक एन चैनल, फिर एक पी चैनल का। और तीसरा मॉसफेट। दोस्तों ये बोर्ड डबल लेयर होता है, इसमें से पार्ट्स को थोड़ा सा मुश्किल से निकाला जाता है, इसलिए मैं इसकी तीनों टांगों को गर्म करके नीचे से चिमटी की मदद से खींच लेता हूँ तो आसानी से बाहर आ जाता है। आप शक्कर की मदद से भी निकाल सकते हैं। शक्कर की मदद से सही अच्छी तरह सोल्डिंग सख्त नहीं होती, जिसकी वजह से प्रिंट खराब होने का खतरा है। मैंने मॉसफेट को बाहर निकाल लिया है। अब शक्कर की मदद से इनके होल को साफ कर रहा हूँ। मैंने इसके होल साफ कर लिए हैं। अब मैं मॉसफेट को चेक करूंगा। मीटर को मैंने डायोड रेंज पे सिलेक्ट कर लिया है। अब वन वन चारों को मॉसफेट को चेक करूंगा। ये देखेंगे हमारा पहला मॉसफेट जो कि ओके है, एन चैनल का। और ये दूसरा मॉसफेट जो कि पी चैनल का है, ये भी ओके शो कर रहा है। और तीसरा भी ओके है। और चौथा ये भी ओके है। इसका मतलब हमारे मॉसफेट चारों के चारों ठीक है। अब मॉसफेट जिस जगह पे लगे हैं वहां ओपन वोल्टेज चेक करेंगे कि ओपन वोल्टेज ठीक आ रहे हैं या नहीं। ये -23 यानी कि माइनस प्राप्त उल्टी लगी हैं, इस वजह से माइनस दे रहा है। 23.6, 3.23.70 और 0.6 वोल्टेज। दोस्तों इसमें ओपन कंडीशन में पहले पे 5 वोल्ट, दूसरे पे 15 या 17 वोल्टेज, तीसरे पे फिर 5 वोल्टेज और चौथे पे फिर 15 या 17 वोल्टेज ओपन कंडीशन में आनी चाहिए। यानी जिस सूरत में मॉसफेट ना लगे हों, तो मॉसफेट लगने की सूरत में वोल्टेज यहाँ पे आने चाहिए 4 पॉइंट समथिंग वोल्टेज होने चाहिए। और मैं स्विचिंग ट्रांजिस्टर को चेक कर रहा हूँ, जो कि दो एनपीएन के ट्रांजिस्टर होते हैं और 2 पीएनपी ट्रांजिस्टर होते हैं। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट अगली वीडियो में हम चेक करेंगे 2535 और 3140 को कैसे चेक किया जाता है और इसके अंदर मजीद कौन कौन से ट्रांजिस्टर और डायोड को चेक किया जाता है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बने बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट अगले पार्ट में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा।